ये लो बेटा आइसक्रीम खाओ। वर्षा तू हमेशा गरीब ही रहोगी, तुम अपने बच्चों को इतनी सस्ती आइसक्रीम खिलाती हो। अरे हाँ, हम गरीब हैं। ये देखो हम अमीर बाप की औलाद कितनी महंगी आइसक्रीम खाते हैं। मम्मा मम्मा मुझे भी दुनिया की सबसे महंगी आइसक्रीम खाना है। अरे गरीबों मेरे पास आइसक्रीम है, ये लो खा लो गरीबों। अरे थैंक यू पूजा, तुमने मेरी बच्ची को और मेरे को आइसक्रीम दे दी इसलिए। लेकिन पूजा इसमें तो आइसक्रीम है ही नहीं, हमें हमारे पैसे बर्बाद नहीं करना तुम्हें आइसक्रीम देकर। तुम तीनों यहाँ से भाग जाओ, मेरी मम्मी की बेइज्जती कर रही हो। अरे वाह लालू भैया तुम आ गए। क्या हुआ तुम लोगों को? तुम्हें भी ऐसी रंग बिरंगी आइसक्रीम खाना है क्या? हाँ भैया। तो कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए अभी फटाफट आइसक्रीम बना देता हूँ। लेकिन आज मैं दुनिया की सबसे बड़ी आइसक्रीम बनाऊंगा। बड़ी आइसक्रीम देखने के बाद इन सबकी बोलती बंद हो जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, अगर मैंने आइसक्रीम बना दी तो प्लीज तुम एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आप लोग देख सकते हो मेरी आइसक्रीम बनकर तैयार हो गई है।